ये क्रैकर्स बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव है फॉर द बिस्किट्स। चलो, और एक रेसिपी सफल हो गई जो कि न्यूट्रिशियस भी है, हेल्दी भी है। तो मैंने यहाँ पे लिए है पम्पकिन सीड्स, आलमंड, उसको ग्राइंड किया है और ऊपर से ये पाउडर लिया था जैगरी का, और थोड़ा सा उसमें ऐड किया था मैंने खजूर, और थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा। अगर आप चाहे तो इसमें वनीला एसेंस भी डाल सकते हो। मैंने कोको पाउडर भी डाला है। कोको पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, इसलिए थोड़ी सी टेस्ट में चेंज हो जाएगा। तो इसको हम थोड़ा सा गोल आकार दे के इसको बेलन से अच्छे से बेल देंगे। और मैंने ये ग्लास लिया है, ग्लास से मैंने इसको ऐसे कटिंग किए है ताकि ये राउंड शेप तैयार हो जाए। और फिर इसको मैंने ओवन में बेक कर लिया है 15 मिनट फॉर 160 डिग्री सेल्सियस में। और ये क्रैकर्स बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन हाँ, 2 से ज़्यादा मत खाना वरना पेट दर्द हो जाएगा। बच्चों को देना हो तो छोटी बाइट दे देना। सो व्हाट यू वेटिंग फॉर, जस्ट फॉलो फॉर मोर।